हेलो मिस मंजू, प्लीज पिक अप द कॉल। मंजू जी, आपको कोई तहे दिल से याद किया है। कृपया करके अपना थोड़ा सा समय निकालिए और जल्द से जल्द कॉल उठा लीजिए, वरना आपका कॉल कट जाएगा। मिस मंजू, प्लीज पिक अप द कॉल। मंजू जी, आपका कॉल का घंटी बहुत ही देर से बज रहा है। मंजू जी, कृपया करके अपना थोड़ा सा समय निकालिए और जल्द से जल्द कॉल उठा लीजिए, वरना आपका कॉल कट जाएगा। मिस मंजू, प्लीज पिक अप द कॉल।